हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू एमएचके क्लासेस। आज हम लोग पढ़ेंगे कि भारत की प्रथम महिलाएं यानी फर्स्ट इन इंडिया फीमेल्स। तो देखते हैं कि किसने कौन कौन सी वुमेन ने कौन कौन सी महिलाओं ने हमारे इंडिया को योगदान दिया है। ठीक है, मतलब पहला योगदान दिया है। तो देखते हैं कि कौन कौन है। चलो हम लोग क्वेश्चंस लगाते हैं। ठीक है, देखते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, इंडियाज फर्स्ट वुमेन प्रेसिडेंट। ठीक है, यानी भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति कौन थी। ठीक है, तो इसमें जवाब है, दिख रहा है कि श्रीमती प्रतिभा पाटिल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडियाज फर्स्ट वुमेन प्राइम मिनिस्टर। तो फर्स्ट वुमेन प्राइम मिनिस्टर कौन थी? श्रीमती इंदिरा गांधी। नेक्स्ट, इंडियाज फर्स्ट वुमेन गवर्नर। तो भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? सरोजनी नायडू। ठीक है, तो यहाँ पे देखो, हमने तीनों चीज़ें बात करी हैं। यहाँ पे वुमेन प्रेसिडेंट के बारे में बताया, श्रीमती प्रतिभा पाटिल। फिर फर्स्ट वुमेन प्राइम मिनिस्टर श्रीमती इंदिरा गांधी, और इंडियाज फर्स्ट वुमेन गवर्नर श्रीमती सरोजनी नायडू। आगे बढ़ते हैं। इंडियाज फर्स्ट वुमेन रूलर। इंडियाज फर्स्ट वुमेन रूलर यानी भारत की पहली वुमेन रूलर कौन थी जो दिल्ली की गद्दी पर बैठी? तो क्या हो जाएगा? रजिया सुल्तान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडियाज फर्स्ट वुमेन आईपीएस। तो भारत की पहली आईपीएस कौन थी? ये तो सभी को पता है, ऑफिसर किरण बेदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फर्स्ट वुमेन चीफ मिनिस्टर ऑफ स्टेट। तो सुचेता कृपलानी उत्तर प्रदेश की पहली चीफ मिनिस्टर ऑफ स्टेट बनी थी। ये सुचेता कृपलानी, यूपी। नेक्स्ट, फर्स्ट वुमेन यूनियन मिनिस्टर। फर्स्ट वुमेन यूनियन मिनिस्टर कौन है? फर्स्ट वुमेन यूनियन मिनिस्टर राजकुमारी अमृता कौर। फर्स्ट वुमेन प्रेसिडेंट ऑफ इंडियन नेशनल कांग्रेस। तो क्या हो जाएगा? एनी बेसेंट। नेक्स्ट है, फर्स्ट वुमेन जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट। तो मीरा साहिब फातिमा बीबी ये पहली वुमेन जज थी सुप्रीम कोर्ट की, यानी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया। ठीक। नेक्स्ट, फर्स्ट वुमेन टू गेट अशोक चक्र। तो नीरजा भनोत। ठीक है, नीरजा भनोत फर्स्ट वुमेन टू गेट अशोक चक्र। अशोक चक्र अवार्ड किसको मिला था सबसे पहले? तो नीरजा भनोत को। तो फर्स्ट इंडियन वुमेन एम्बेसडर एट यूनाइटेड स्टेट। फर्स्ट इंडियन वुमेन एम्बेसडर एट यूनाइटेड स्टेट क्या हो जाएगा? विजय लक्ष्मी पंडित। विजय लक्ष्मी पंडित हो गया। नेक्स्ट है, फर्स्ट इंडियन वुमेन टू स्विम अक्रॉस इंग्लिश चैनल। तो फर्स्ट इंडियन वुमेन टू स्विम अक्रॉस इंग्लिश चैनल कौन है? आरती साहा या आरती गुप्ता। ठीक। नेक्स्ट है, फर्स्ट इंडियन वुमेन टू गेट द नोबेल प्राइज। सबसे पहली भारतीय महिला जिसे नोबेल पुरस्कार मिला था वो कौन थी? मदर टेरेसा थी। 1979 में मिला था। फर्स्ट इंडियन वुमेन टू क्लाइम द माउंट एवरेस्ट। बछेंद्री पाल। फर्स्ट इंडियन वुमेन टू क्लाइम द माउंट एवरेस्ट, बछेंद्री पाल। नेक्स्ट है, फर्स्ट इंडियन वुमेन टू बिकम मिस वर्ल्ड। तो यहाँ पे हो जाएगा मिस रीता फारिया। तो मिस वर्ल्ड कौन बना था भारत का पहला? मिस रीता फारिया। फर्स्ट इंडियन वुमेन टू क्लाइम द माउंट एवरेस्ट ट्वाइस। तो जो माउंट एवरेस्ट की चोटी पर 2 बार चढ़ा था। ठीक है, तो कौन है? संतोष यादव। फर्स्ट इंडियन वुमेन टू बिकम मिस यूनिवर्स। तो फर्स्ट इंडियन वुमेन कौन थी जो मिस यूनिवर्स बनी थी? सुष्मिता सेन। फर्स्ट इंडियन वुमेन टू गेट भारत रत्न। तो भारत रत्न सबसे पहले किस महिला को मिला था? श्रीमती इंदिरा गांधी जी को मिला था। नेक्स्ट, फर्स्ट वुमेन टू गेट ज्ञानपीठ अवार्ड, आशापूर्णा देवी।
फर्स्ट इंडियन वुमेन टू विन WTA टाइटल्स। तो सानिया मिर्जा ने पहले WTA टाइटल जीता था, पहली भारतीय महिला थी। नेक्स्ट है फर्स्ट इंडियन वुमेन एयरलाइन पायलट, ठीक, दुर्गा बनर्जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है फर्स्ट इंडियन वुमेन टू विन अ गोल्ड मेडल इन एशियन गेम्स। तो क्या हो जाएगा? कमलजीत संधू। ठीक है, कमलजीत संधू। अच्छा, कमलजीत संधू किस चीज में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता था एशियन गेम्स में? तो ये क्या है? एक एथलीट है। ठीक, ये क्या है? एथलीट है। नेक्स्ट, फर्स्ट इंडियन वुमेन प्रेसिडेंट ऑफ इंडियन नेशनल कांग्रेस। तो क्या हो जाएगा? सरोजनी नायडू। फर्स्ट इंडियन वुमेन टू विन द बुकर प्राइज। अरुंधति रॉय। ठीक, लिटरेचर के लिए दिया जाता है बुकर प्राइज। फर्स्ट वुमेन म्यूजिशियन टू गेट भारत रत्न। MS सुब्बुलक्ष्मी। देखो, फर्स्ट वुमेन म्यूजिशियन टू गेट भारत रत्न MS सुब्बुलक्ष्मी। नेक्स्ट है फर्स्ट इंडियन वुमेन टू गो इनटू स्पेस, कल्पना चावला। फर्स्ट इंडियन वुमेन टू गो इनटू स्पेस, कल्पना चावला। आगे बढ़ते हैं। अब चलो कुछ क्वेश्चंस लगाते हैं। ठीक है, ये भी फर्स्ट फीमेल इन इंडिया है। जितने भी क्वेश्चंस हैं ये फर्स्ट फीमेल इन इंडिया पर बेस्ड है। तो देखते हैं फर्स्ट इंडियन वुमेन टू गेट अ सिल्वर मेडल इन ओलंपिक्स। तो पहली भारतीय महिला कौन थी जिसने सिल्वर मेडल जीता था ओलंपिक में? तो इसका आंसर हो जाएगा PV संधू। ठीक है, क्या हो जाएगा इसका जवाब? PV संधू। नेक्स्ट क्वेश्चन, हु अमंग द फॉलोइंग इज द फर्स्ट इंडियन फीमेल रेसलर टू विन एन ओलंपिक मेडल। तो इसमें कौन फर्स्ट इंडियन वुमेन रेसलर है जिसने ओलंपिक मेडल जीता है? तो देखो, तुम्हें बता दें कि जो फर्स्ट इंडियन रेसलर है वो साक्षी मलिक है। ठीक है, वो कौन है? साक्षी मलिक है। इन्होंने ओलंपिक मेडल सबसे पहले इंडिया के लिए जीता था, ठीक है, रेसलिंग में। और 58 किलोग्राम कैटेगरी में जीता था, 58 kg कैटेगरी में जीता था। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। दीपिका मलिक इज द फर्स्ट इंडियन women to win a medal in Paralympic Games and won a silver medal at 2016 Summer Paralympics, in which event she received the medal. तो यहाँ पे जो क्वेश्चन कह रहा है कि दीपा मलिक है जो पहली भारतीय महिला है जिन्होंने पैरालंपिक में मेडल लिया था, पैरालंपिक गेम्स में मेडल जीता था। और कौन सा मेडल जीता था? सिल्वर मेडल जीता था। ठीक, तो कह रहे कि बताओ वो किस गेम से ताल्लुक रखती हैं, यानी किस गेम से रिलेटेड है दीपा मलिक। तो दीपा मलिक शॉट पुट से रिलेटेड है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन, करम ज्योति कह रहे करम ज्योति दलाल बैग्ड अप ब्रॉन्ज एट वर्ल्ड पैरा एथलेटिक चैंपियनशिप्स 2017 इन विच स्पोर्ट डिड शी विन द ब्रॉन्ज मेडल। कह रहे कि करम ज्योति दलाल थी जो कह रहे कि ब्रॉन्ज मेडल इन्होंने जीता था किसमें? वर्ल्ड पैरा एथलेटिक चैंपियनशिप में 2017 में। तो कह रहे कि बताओ किस स्पोर्ट्स से ये रिलेट करती हैं। इन विच स्पोर्ट डिड शी वॉन द ब्रॉन्ज मेडल, किस खेल में जीता था भाई? तो ये क्या हो जाएगा? डिस्कस थ्रो में। नेक्स्ट क्वेश्चन, हु वाज द फर्स्ट इंडियन वुमेन एथलीट टू विन गोल्ड मेडल एट एनी एशियन गेम्स। तो इसका आंसर बताओ क्या होगा? हुआ द फर्स्ट इंडियन वुमेन एथलीट टू विन मेडल एट एनी एशियन गेम्स। तो ये उसका आंसर हो जाएगा कमलजीत संधू। क्या हो जाएगा इसका आंसर? कमलजीत संधू। हमने बताया था कि तुमसे कि पहली भारत के लिए जो जीता था, पहली महिला थी जो जिन्होंने भारत के लिए एशियन गेम्स में मेडल जीता था, हमने बताया था कमलजीत संधू। और ये एथलीट है,
एथलीट हैं जिन्होंने गोल्ड मेडल जीता था एशियन गेम्स में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, दीपिका कुमारी is an Indian sports person who won a gold medal in 2010 Commonwealth Games and a recipient of Arjun Award 2012 and Padma Shri 2016. With sports she is associated. तो दीपिका कुमारी किससे एसोसिएट करती हैं बताओ, दीपिका कुमारी किससे एसोसिएट करती है? दीपिका कुमारी आर्चरी से रिलेट करती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, with which one of the following sports will you associate मारिया रेबेलो? तो बताओ कि मारिया रेबेलो किस गेम से रिलेट करती हैं। ठीक, अगर तुम फुटबॉल देखते होगे, ठीक है, अगर तुम्हें फुटबॉल का शौक होगा तो तुम्हें इसका आंसर पता होगा। ठीक है, तो ये मारिया रेबेलो किससे रिलेट करेंगी? फुटबॉल, जैसे कि हमने बता दिया है तुम्हें, फुटबॉल से रिलेट करती हैं। और ये एकमात्र ऐसी महिला है जिनको फीफा ने क्या किया था, फीफा ने इनको विमेन रेफरी चुना था। ठीक है, विमेन रेफरी चुना था। ठीक है, भारत से एकमात्र ये फीमेल फुटबॉलर हैं जिन्हें विमेन रेफरी बनाया गया था फीफा की तरफ से। ठीक है, और ये फॉर्मर कैप्टन भी रह चुकी हैं इंडियन फुटबॉल विमेन टीम की। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। हु अमंग द फॉलोइंग defeated Indian player PV Sindhu to win the Indian Open बैडमिंटन टूर्नामेंट इन 2018? ठीक है, तो इसका आंसर बताओ क्या होगा। हु ऑन द फॉलोइंग डिफीटेड इंडियन प्लेयर, यानी पीवी सिंधु को किसने हराया था इंडियन ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट 2018 में? तो इसका आंसर हो जाएगा वीवेन जैंग। तो करंट अफेयर्स था 2018 का। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन स्टैटिक जीके का देखते हैं। कह रहे विद विच वन ऑफ द फॉलोइंग यू एसोसिएट द मनिक बत्रा? तो मनिक बत्रा को तो किस खेल की खिलाड़ी हैं बताओ? तो इसमें हो जाएगा टेबल टेनिस से एसोसिएट करती है मनिक बत्रा। ठीक है, देखो इससे एक क्वेश्चन आने वाला ज़रूर है, चाहे डीआरडीओ चाहे जो सा भी एग्जाम हो, ये ज़रूर पूछा जाता है कि कौन से प्लेयर किससे एसोसिएट करता है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हु इज़ द यंगेस्ट इन द वर्ल्ड एंड द फर्स्ट एशियन गर्ल टू स्विम इन फ्रीजिंग वाटर ऑफ एंटार्क्टिका? तो देखो ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। कह रहा है कि बताओ सबसे यंगेस्ट यानी उम्र में सबसे कम पूरी दुनिया में पहली एशियन लड़की कौन है जो चिलचिलाते ठंडे पानी में एंटार्क्टिका के जो एकदम तैरी है, स्विम इन फ्रीजिंग वाटर ऑफ एंटार्क्टिका? तो ये हो जाएगा भक्ति शर्मा इज द करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, with which one of the following you associate तानिया सचदेव कौन सा खेल खेलती हैं बताओ, किस खेल की खिलाड़ी हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा तानिया सचदेव का चेस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द फर्स्ट इंडियन वुमेन टू विन ग्रैंड स्लैम टाइटल वॉज? तो ग्रैंड स्लैम टाइटल बैडमिंटन में ही जीता जाता था। ठीक है, तो ये किसने जीता है? सॉरी बैडमिंटन कह रहे हैं, टेनिस में। द फर्स्ट इंडियन वुमेन टू विन ए ग्रैंड स्लैम टाइटल टेनिस में होता है, और टेनिस में किसने जीता था? सानिया मिर्जा ने। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, इन 1959 बिकम द फर्स्ट एशियन वुमेन टू स्विम अक्रॉस द इंग्लिश चैनल, कैन यू नेम हर? कह रहा है कि बताओ कौन है शी बिकम द फर्स्ट एशियन वुमेन। तो जब भी बात हो फर्स्ट एशियन वुमेन की, ठीक है, तो फर्स्ट एशियन वुमेन जब कहे तो बात जब भी हो तो आंसर क्या हो जाएगा? बुला चौधरी। तो बुला चौधरी फर्स्ट एशियन फीमेल है जिसने क्या किया था? स्विम अक्रॉस इंग्लिश चैनल 2 बार किया इसने ऐसा। ठीक, अच्छा नेक्स्ट क्वेश्चन, कह रहे द फर्स्ट वुमेन टू क्रॉस 7 सीज वाज एन इंडियन। ठीक, तो किसने किया है बताओ? द फर्स्ट वुमेन टू क्रॉस द 7 सीज वाज एन इंडियन, हु इज शी? तो इसका हो जाएगा बुला चौधरी। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है, द फर्स्ट वुमेन रेसलर टू विन एन ओलंपिक मेडल इज?
तो फर्स्ट वुमेन रेसलर जिसने ये अभी हमने ऊपर भी डिस्कस किया था जब पढ़ाया था, द फर्स्ट वुमेन रेसलर टू विन एन ओलंपिक मेडल इज साक्षी मलिक। ठीक, नेक्स्ट, द यंगेस्ट इंडियन ओलंपिक मेडल इज अ वुमेन, हु इज शी? ये भी हमने बताया था, सिल्वर मेडल जिसने जीता था, और वो कौन है? पीवी सिंधु। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेम द फर्स्ट इंडियन वुमेन टू विन एन ओलंपिक सिल्वर मेडल। तो ओलंपिक सिल्वर मेडल, अभी ये क्वेश्चन फिर से आ गया, तो पीवी सिंधु इसका आंसर हो जाएगा, फर्स्ट इंडियन वुमेन टू विन एन ओलंपिक सिल्वर मेडल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेम द फर्स्ट इंडियन वुमेन टू विन मेडल इन ओलंपिक्स। तो जो फर्स्ट इंडियन वुमेन टू विन मेडल इन ओलंपिक्स वो कौन हो जाएगा? कर्नम मल्लेश्वरी, गोल्ड मेडल जीता था। ठीक, ठीक है, कर्नम मल्लेश्वरी हो जाएगा। और इन्होंने कौन सा मेडल पहला जीता था? इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता था। ठीक है, ब्रॉन्ज मेडल जीता था 69 किलो कैटेगरी में, सिडनी में। ठीक है, ब्रॉन्ज जीता था, कहाँ जीता था? सिडनी में, ऑस्ट्रेलिया। ठीक, सिडनी में जीता था, और सिडनी में जीता था, और ये कितने किलो कैटेगरी में जीता था? 69। ये सब पूछा नहीं जाएगा, लेकिन जान लो नॉलेज के लिए, 69 केजी कैटेगरी। ठीक है, और इन्हें फर्स्ट इंडियन ओलंपियन भी बोलते हैं। ठीक है, क्योंकि ओलंपिक्स में पहला मेडल जीता, तो इन्हें फर्स्ट इंडियन ओलंपियन भी बोलते हैं, फर्स्ट इंडियन फीमेल ओलंपियन। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हु आर द फर्स्ट इंडियन वुमेन टू विन एन इंडिविजुअल मेडल एट एन ओलंपिक गेम्स? इसका भी हो जाएगा कर्नम मल्लेश्वरी। नेक्स्ट है, विद विच वन ऑफ द फॉलोइंग स्पोर्ट्स विल यू एसोसिएट तेजस्विनी सावंत? तेजस्विनी सावंत शूटिंग से एसोसिएट करती हैं। नेक्स्ट हो जाएगा, नेम द इंडियन हु बिकेम द फर्स्ट इंडियन वुमेन बॉक्सर टू गेट अ गोल्ड मेडल इन द एशियन गेम्स। तो एशियन गेम्स की बात की जाएगी तो मैरी कॉम। ठीक, इसका आंसर हो जाएगा मैरी कॉम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द ओनली वुमेन टू स्कोर मोर देन 6000 रन इन वनडेज एंड टू स्कोर कंसेक्यूटिव 750s, यानी लगातार 7 बार 50 लगाई थी वनडे में, इज एन इंडियन, हु इज शी? किसने लगाया? तो सबसे ज्यादा रन किसके हैं? मिथाली राज के। ठीक, इंडियन कैप्टन, इंडियन विमेन क्रिकेट टीम की कैप्टन भी है ये। नेक्स्ट, शी इज द फर्स्ट इंडियन विमेन क्रिकेटर हु मेड सेंचुरी इन टेस्ट मैच। देखो, फर्स्ट इंडियन वुमेन क्रिकेटर जिसने सेंचुरी मारी थी टेस्ट मैच में इंडिया के लिए। ठीक, और जिनको अर्जुन अवार्ड भी मिला था, तो कौन था वो थी शांता रंगास्वामी। नेक्स्ट क्वेश्चन, विद विच स्पोर्ट्स जोशना चिनप्पा इज एसोसिएटेड? जोशना चिनप्पा स्क्वैश से रिलेट करते हैं, स्क्वैश से। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेम द फर्स्ट इंडियन फीमेल स्पोर्ट्स पर्सन टू बी अवॉर्डेड पद्मश्री। तो जिनको पद्मश्री मिला था, फर्स्ट इंडियन फीमेल स्पोर्ट्स पर्सन टू बी अवॉर्डेड पद्मश्री, वो थी आरती साहा। ठीक है, आरती साहा, क्योंकि पद्मश्री 1954 में शुरू हुए थे। ठीक, और इनको मिला था पहला पद्मश्री। ठीक है, पहली स्पोर्ट पर्सन थी जिनको मिला था। नेक्स्ट, डू यू नो द फर्स्ट एशियन वुमेन टू स्विम अक्रॉस इंग्लिश चैनल? तो एशियन की जब बात होगी तो स्विम अक्रॉस इंग्लिश चैनल तो क्या हो जाएगा? बुला चौधरी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, डू यू नो हु इज द फर्स्ट इंडियन फीमेल ओलंपियन? हमने बताया था कि फर्स्ट इंडियन फीमेल ओलंपियन जिसने पहला मेडल ओलंपिक्स में जीता था, वो कौन था? कर्नम मल्लेश्वरी। ठीक है, नेक्स्ट, हु इज द फर्स्ट इंडियन फीमेल चेस प्लेयर टू अचीव द FIDE टाइटल्स ऑफ इंटरनेशनल मास्टर एंड वुमेन ग्रैंड मास्टर? तो ये इसका आंसर हो जाएगा जिसने तानिया सचदेव, क्योंकि यही चेस से रिलेट करती हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, एस अगेंस्ट ऑड्स इज द ऑटोबायोग्राफी ऑफ विच इंडियन स्पोर्ट्स पर्सनैलिटी? तो ये ऑटोबायोग्राफी किसकी है? एस अगेंस्ट ऑड्स सानिया मिर्जा की ऑटोबायोग्राफी है। नेक्स्ट है, हु आर द फर्स्ट मलायाली वुमेन टू हैव पार्टिसिपेटेड इन ओलंपिक्स? तो फर्स्ट मलायाली जो वुमेन थी जिन्होंने पार्टिसिपेट किया था ओलंपिक्स में, वो कौन था? PT उषा थी। ठीक है, जिन्हें पयोली एक्सप्रेस भी बोलते हैं, और
हाँ, पायोली एक्सप्रेस बोलते हैं। और एक इनको टाइटल और दिया गया था पायोली एक्सप्रेस के अलावा, ठीक है, वो ध्यान नहीं आ रहा है अभी हमें क्या दिया गया था पीटी उषा को। ठीक है, तो और हाँ, इनको ये भी कहा जाता है क्वीन ऑफ इंडियन ट्रैक एंड फील्ड। क्वीन ऑफ इंडियन ट्रैक एंड फील्ड, इनको दो नाम दिए जाते हैं। एक तो हो गया पायोली एक्सप्रेस और एक हो गया क्वीन ऑफ इंडियन ट्रैक एंड फील्ड। क्वीन ऑफ इंडियन ट्रैक एंड फील्ड, क्वीन ऑफ इंडियन ट्रैक एंड फील्ड लिख लेना। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है। ठीक है, और पीटी उषा याद रखना कहाँ की थी, इनको क्यों मलयाली कहा जा रहा है, क्योंकि ये केरल की थी। ठीक है, कहाँ की थी, केरल की थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, कह रहा वो द फर्स्ट वुमेन टू रिसीव भारत रत्न। कौन फर्स्ट वुमेन थी जिन्होंने भारत रत्न जीता था, अभी हमने तुम्हें ऊपर बताया था कौन था, इंदिरा गांधी थी जिन्हें भारत रत्न दिया गया था पहला। ठीक है, नेक्स्ट, द फर्स्ट इंडियन वुमेन टू रिसीव द रमन मैग्सेसे अवार्ड। तो रमन मैग्सेसे अवार्ड किसे दिया गया था। ठीक है, फर्स्ट इंडियन वुमेन टू गेट रमन मैग्सेसे अवार्ड। तो पहली भारतीय महिला जिन्हें रमन मैग्सेसे अवार्ड दिया गया था वो थी मदर टेरेसा। मदर टेरेसा थी और इन्हें दिया गया था पहला रमन मैग्सेसे अवार्ड। और मदर टेरेसा, रमन मैग्सेसे दिया किसके लिए जाता है फील्ड के लिए, तो जर्नलिज्म के लिए दिया जाता है। ठीक है, जर्नलिज्म के लिए दिया जाता है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन, the founding member of Goa Foundation, and she initiated a public interest litigation in 1987 to save the sand dunes of Goa, the first ever PIL filed in the state. Do you know this environmentalist? तो ये जो इन्वायरमेंटलिस्ट थी ये नॉर्मा अल्वेयर्स थी। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन, द फर्स्ट एक्ट्रेस टू बी नॉमिनेटेड टू राज्यसभा। पहली एक्ट्रेस इंडियन बताओ जो कि राज्यसभा में जिसको नॉमिनेट किया गया था, वो थी नरगिस दत्त। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, who are the first Indian musician to receive the रमन मैग्सेसे अवार्ड। फर्स्ट इंडियन म्यूजिशियन कौन था, ठीक है, जिसे रमन मैग्सेसे अवार्ड दिया गया था, तो ये एम एस सुब्बुलक्ष्मी थी। एम एस सुब्बुलक्ष्मी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, द फर्स्ट रिसिपिएंट ऑफ दादा साहब फाल्के अवार्ड वॉज एन इंडियन एक्ट्रेस, हु वॉज शी। तो पहली इंडियन एक्ट्रेस जिनको दादा साहब फाल्के अवार्ड दिया गया था, और ये सिनेमा की दुनिया में सबसे हाईएस्ट अवार्ड है। ठीक है, तो ये किसे दिया गया था, तो ये दिया गया था देविका रानी को। नेक्स्ट क्वेश्चन, अरे यार ये क्वेश्चन थोड़ा सा छूट गया है, पीडीएफ बनाते समय कट गया, कोई बात नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, हु इज द फर्स्ट इंडियन वुमेन टू बी अपॉइंटेड एज द यूनाइटेड नेशन सिविल पुलिस एडवाइजर। तो यूनाइटेड नेशन सिविल पुलिस एडवाइजर किसे सबसे पहले नियुक्त किया गया था, पहली भारतीय महिला, तो वो कौन था, किरण बेदी। नेक्स्ट क्वेश्चन, ओ गॉड ये भी कट गया। नेक्स्ट, कैन यू नेम द फर्स्ट फीमेल लोको पायलट ट्रेन, और ये आज का आखिरी क्वेश्चन है, कैन यू नेम द फर्स्ट फीमेल लोको पायलट ट्रेन ड्राइवर ऑफ द इंडियन रेलवे। तो पहली लोको पायलट यानी ट्रेन ड्राइवर कौन थी, महिला, ठीक है, इंडियन रेलवे की, तो ये थी सुरेखा यादव। सुरेखा यादव, और ये 1988 में लोको पायलट बनाई गई थी, 1988 में। ठीक, तो ये क्वेश्चंस थे दोस्तों फर्स्ट फीमेल्स के, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है, अक्सर एग्जाम में, तो इसे एकदम तैयार कर लो अच्छे से। और ये तो थी फर्स्ट फीमेल्स की। अब नेक्स्ट जो वीडियो मैं लाऊंगा वो मेल की लाऊंगा, फर्स्ट मेल इन इंडिया। ठीक है, तो जुड़े रहो मेरे साथ, और अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो इसको शेयर करो, मैक्सिमम शेयर करो और अच्छे से लाइक कर दो। ठीक, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।